रात को हल्दी वाला दूध पीने से हो सकते हैं ये फायदे। हल्दी वाला दूध को गोल्डन मिल्क भी कहा जाता है। ये सदियों से रहा है एक लोकप्रिय उपाय। हल्दी में विभिन्न स्वास्थ्य लाभों के साथ एक एक्टिव कॉम्पाउंड कर्क्यूमिन होता है। हल्दी वाला दूध पीने से शरीर में सूजन को कम करने में मदद मिल सकती है। हल्दी वाले दूध में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है। हल्दी वाला दूध स्वस्थ पाचन को बढ़ावा देता है। ये गैस को कम करने में मदद कर सकता है।